हेलो डियर व्यूवर्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल अगेन। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मेटल ऑक्साइड के बेसिक नेचर की। जनरली ये स्टेटमेंट कहा जाता है कि मेटल ऑक्साइड डाइल्यूट एसिड के साथ बेस की तरह बिहेव करते हैं। इसी स्टेटमेंट को हम एक केमिकल रिएक्शन के साथ समझने की कोशिश करते हैं। जनरली जब भी कभी हम किसी भी एसिड को बेस के साथ रिएक्ट करवाते हैं तो एसिड की बेस से रिएक्शन के दौरान हमें मिलता है एक सॉल्ट और साथ में जनरेट होता है वाटर। इसी स्टेटमेंट को हम एक केमिकल रिएक्शन के साथ समझते हैं। सपोज मेरे पास एक एसिड है हाइड्रोक्लोरिक एसिड HCl और मैंने इसकी रिएक्शन करवाई है एक स्ट्रॉन्ग बेस जो कि सोडियम हाइड्रोक्साइड से। तो इनकी रिएक्शन से बनता है एक सॉल्ट जो कि यहाँ बनेगा सोडियम क्लोराइड और साथ में जनरेट होगा वाटर। तो ये जनरल रिएक्शन होता है किसी भी एसिड का किसी भी बेस के साथ। जब भी हम एसिड को बेस के साथ रिएक्ट करवाएंगे तो हमें सॉल्ट एंड वाटर मिलेगा। आइए अब हम समझते हैं कि अगर हम किसी एसिड को मेटल ऑक्साइड के साथ रिएक्ट करवाएं तब हमें प्रोडक्ट में क्या क्या मिलेगा। जब भी हम मेटल ऑक्साइड की रिएक्शन एसिड के साथ कराएंगे तो हमें अगेन यहाँ पर मिलेगा सॉल्ट प्लस वाटर। फॉर एग्जांपल इसी रिएक्शन को हम केमिकल एक्सप्रेशन के साथ समझने की कोशिश करते हैं। तो सपोज मैंने लिया है हाइड्रोक्लोरिक एसिड और हाइड्रोक्लोरिक एसिड की रिएक्शन मैंने करवाई है कैल्शियम ऑक्साइड के साथ जो कि एक मेटल का ऑक्साइड है। अब इस रिएक्शन के दौरान जब आप प्रोडक्ट को देखेंगे तो यहाँ पर क्या बनेगा, ये कैल्शियम क्लोरीन के साथ रिएक्ट करेगा और बनाएगा कैल्शियम क्लोराइड जो कि एक सॉल्ट है और साथ में यहाँ पर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिलकर बनाएंगे वाटर H2O। अब चूंकि यहाँ पर भी प्रोडक्ट हमारा सॉल्ट और वाटर बन रहा है तो सॉल्ट एंड वाटर तो जनरली एसिड और बेस की रिएक्शन में बनता है। इसका मतलब यहाँ पर जो कैल्शियम ऑक्साइड है ये किस तरीके से बिहेव कर रहा है, एज ए बेस। इसीलिए हम कहते हैं कि मेटल ऑक्साइड का जो नेचर होता है वो जनरली बेसिक होता है, बेसिक इन नेचर। आइए एक और एग्जांपल के साथ इस रिएक्शन को समझे। सपोज मेरे पास है मैग्नीशियम ऑक्साइड जो कि एक मेटल का ऑक्साइड है और इस मैग्नीशियम ऑक्साइड की रिएक्शन अगेन मैं करा रहा हूं हाइड्रोक्लोरिक एसिड से। तो इस रिएक्शन में भी आप देखें तो यहां पर ये मेटल इस नॉन मेटल से रिएक्ट करके बनाएगा मैग्नीशियम क्लोराइड MgCl2 और साथ में यहां पर जनरेट होगा वाटर। तो अगेन मैग्नीशियम ऑक्साइड ने एसिड के साथ रिएक्शन करके फिर से सॉल्ट एंड वाटर जनरेट किया। तो अगेन हम कह सकते हैं कि ये मेटल ऑक्साइड भी किस तरीके से बिहेव कर रहा है, एज ए बेस की तरह। तो इन रिएक्शन से ये समझ में आता है कि जनरली मेटल ऑक्साइड बेस की तरह बिहेव करते हैं। इसका मतलब मेटल ऑक्साइड बेसिक इन नेचर होते हैं। तो क्या सारे मेटल ऑक्साइड बेसिक इन नेचर होते हैं? नहीं, इसमें कुछ एक्सेप्शन भी हैं। जैसे फॉर एग्जांपल हम बात करें एल्यूमिनियम ऑक्साइड की। अगर हम Al2O3 की रिएक्शन HCl से कराएं तो यहां पर बनता है AlCl3 प्लस वाटर। तो इस रिएक्शन में एल्यूमिनियम ऑक्साइड अगेन एसिड के साथ रिएक्शन करके सॉल्ट प्लस वाटर दे रहा है। मतलब एल्यूमिनियम ऑक्साइड का भी नेचर कैसा हो गया, बेसिक। मगर एल्यूमिनियम ऑक्साइड बेस से भी रिएक्ट करता है। फॉर एग्जांपल इसी एल्यूमिनियम ऑक्साइड की रिएक्शन अगर हम बेस से करवा दें NaOH स्ट्रॉन्ग बेस से तो ये बेस के साथ रिएक्ट हो करके बनाता है सोडियम मेटा एल्यूमिनेट। अगेन यहाँ पर एल्यूमिनियम ऑक्साइड ने बेस से भी रिएक्शन की और फिर से सॉल्ट एंड वाटर बनाया। इसका मतलब एल्यूमिनियम ऑक्साइड एसिड की तरह भी बिहेव कर रहा है और बेस की तरह भी बिहेव कर रहा है। तो हम ये कह सकते हैं कि एल्यूमिनियम ऑक्साइड
ये क्या नेचर का हो गया, एम्फोटेरिक। इसी तरीके से आप देखें तो जिंक ऑक्साइड भी HCl के साथ रिएक्शन करके बनाता है ZnCl2 प्लस वाटर। तो अगेन ये जिंक ऑक्साइड बेस के साथ भी रिएक्शन देता है और बनाता है सोडियम जिंकेट प्लस वाटर। तो यहां पर जिंक ऑक्साइड भी एसिड के साथ भी रिएक्शन दे रहा है, बेस के साथ भी रिएक्शन दे रहा है। इसका मतलब जिंक ऑक्साइड भी आपका कैसा हो गया, एम्फोटेरिक इन नेचर। तो ये दोनों मेटल ऑक्साइड में एक्सेप्शन है जो एसिड से भी रिएक्ट कर रहे हैं और बेस से भी रिएक्ट कर रहे हैं। इसी तरीके से अगर आप देखें तो क्रोमियम का ऑक्साइड और मैंगनीज का ऑक्साइड Mn2O7, ये दोनों ऑक्साइड एसिडिक इन नेचर होते हैं। मींस ये ऐसे मेटल के ऑक्साइड हैं जो एसिड की तरह बिहेव करते हैं और बेस से रिएक्ट करते हैं। तो दिस इज ऑल अबाउट योर मेटल ऑक्साइड्स and their basic nature. I hope you understand the concept. Thanks for watching.